सो गाइस वेलकम टू आवर मिनी ब्लॉग। सो गाइस हम लोग जा रहे हैं अपनी साइकिल से थोड़ा सा साइकिल भी बनवाने और पेन लेने, क्योंकि हम लोग का पेपर है कल से। हाँ, तो ये देखिए हम लोग जा रहे हैं। थोड़ा सा चैन भी हम लोग का ढीला हो गया था। यहाँ पर रास्ते में हम लोग हैं। यहाँ पर साइकिल के शॉप पर आ चुके हैं, आप देख ही रहे हैं कितना सारा। वो कह रहा था हो ही नहीं पाएगा, बट गाइस हम लोग करवा चुके हैं। जी हाँ, अब यहाँ पर अंकल के दुकान पर आ गए थे हम लोग फुटकर लेने, क्योंकि हम लोग के पास था 500 रुपीज़। तो यहाँ मिल गया। अब हम लोग पेन की शॉप पर आ गए, पेन देख रहे हैं कौन सा पेन ले, समझ में नहीं आ रहा था यहाँ पर। तो गाइस आज के लिए इतना ही। तो गाइस आज के लिए इतना